अस्सलाम वालेकुम। आप लोग वैसे मेरे चैनल पर आज 2000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुके हैं और इसी बात पर मैं Q&A वीडियो बनाने वाला हूं। Q&A के लिए आप मेरे वीडियोस के नीचे कमेंट कर सकते हैं हैशटैग लगाकर, तो मैं आपको ज़रूर इस वीडियो का सेपरेट वीडियो में आपको आंसर दूंगा। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम है ज़ियाम ज़फ़र और आज के हम लोग 20K का बजट पीसी बिल्ड करने जा रहे हैं और इस पीसी के बारे में आपको सब चीज़ें बताने वाला हूँ, स्पेसिफिकेशंस, बेंचमार्क्स वगैरह। तो उम्मीद है कि आज की वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो वीडियो सुनने से पहले मेरी गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास ही बने बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि आपको मेरे वीडियो के बारे में सबसे पहले पता चल जाए। दोस्तों चलिए चलते हैं आज की इस कमाल की वीडियो को। यहाँ सबसे पहले आपको एक बात बता चलूँ कि इस वीडियो में मैं आपको सब चीज़ें डिटेल में बताने वाला हूँ। आपको बेंचमार्क्स वगैरह सब चीज़ें डिटेल में मिलने वाली है। तो मतलब इस वीडियो में थोड़ा आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा और वीडियो थोड़ी लंबी भी हो सकती है। तो ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करें, सबसे पहले बात करते हैं प्रोसेसर की। दोस्तों इस वीडियो में जो हमने प्रोसेसर यूज़ करा है, यानी कि जो पीसी बिल्ड में प्रोसेसर यूज़ कर रहे हैं वो Core i3 सेकंड जनरेशन या फिर Core i5 सेकंड जनरेशन है। अब मैंने दो प्रोसेसर इसलिए चूज़ किया, अगर आपका बजट थोड़ा कम होगा तो आप Core i3 सेकंड जनरेशन भी यूज़ कर सकते हैं। आपका अगर बजट आपको थोड़ा पैसे ज़्यादा बच रहे होंगे तो आप Core i5 सेकंड जनरेशन भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन आप बात करें परफॉर्मेंस वाइज में जो Core i5 ज़्यादा अच्छा, जाहिर सी बात है, और उसकी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है। लेकिन Core i3 भी ज़्यादा बेकार भी नहीं है, वो भी नॉर्मल है। अब आप लोग सोच रहे होंगे मैंने Core 2 क्वाड इस सीरीज़ में क्यों नहीं यूज़ करा, क्योंकि Core 2 क्वाड एक बहुत ही पुराना पीसी है। तो मतलब वो जाहिर सी बात है, हमने 10K तक के बजट में पीसी में हम लोग उसको यूज़ कर सकते हैं। 20K के बजट में हमें Core i3 या Core i5 में जाना पड़ेगा। अब बात करते हैं रैम की। दोस्तों रैम में ये सीन है कि अगर आपके पास ज़्यादा पैसे बचे होंगे तो आप 8GB की रैम भी लगा सकते हैं। अगर आपका बजट थोड़ा कम हो रहा होगा आप 6GB रैम भी लगा सकते हैं। लेकिन 6GB और 8GB रैम इनफ है, बहुत है 20K के बजट के लिए। 4GB रैम भी आप लगा सकते हैं, लेकिन 4GB कुछ ज़्यादा ही कम हो जाएगी। तो मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा कि आप मिनिमम भी 6GB रैम लगाएं और अगर आपको ज़्यादा पैसे बचेंगे तो जाहिर सी बात है 8GB रैम भी लगाएं। अब बात करते हैं हम हार्ड डिस्क की। तो हार्ड डिस्क में जाहिर सी बात है आपका बजट थोड़ा कम है तो हार्ड डिस्क आप 1TB वगैरह या 500GB तक की हमने नहीं ले सकते। तो जो मैं आपको हार्ड डिस्क रिकमेंड करूँगा वो 250GB या फिर 320GB होगी, जो कि आपको अराउंड 1000 रुपीज़ तक की ईजिली पाकिस्तानी मार्केट पर देखने को मिल जाएगी। ये हार्ड डिस्क ऐसी चीज़ है उसको बाद में भी चेंज कर सकते हैं। तो आपको ये रिकमेंड करूँगा आप 250GB की लें, जो कि आपको कहीं से भी 1000 तक की ईजिली मिल जाएगी। तो मतलब ये सारा सामान आपको ओवरऑल इंशाल्लाह आपको 10K तक के बजट में देखने को मिल जाएगा। अगर आप Core i5 में जाएंगे, अगर आप Core i5 में नहीं जाएंगे मतलब Core i3 की सीरीज़ में लेंगे तो आपको कम में भी देखने को मिल सकता है 8000 या फिर 7000 में भी। लेकिन जो प्राइस वगैरह वो इतनी रहेगी इंशाल्लाह, इससे ज़्यादा नहीं बढ़ेगी। अगर आप कराची या लाहौर में रहते हैं, वहाँ के जो मेन मार्केट से अगर आप वहाँ पे जाते हैं तो आपको पीसी इतनी प्राइस में देखने को मिल जाएगा। अगर आप कोई मतलब छोटी मोटी जो इलाका यानी कि मतलब किसी गाँव इलाके में रहते हैं तो वहाँ पर जाहिर सी बात आपको पीसी ज़्यादा महंगा भी देखने को मिलता है। तो मतलब मैं आपको ये गुजारिश करूँगा कि आप शहर में आके बाई करें तो ज़्यादा सही रहेगा। अब बात करते हैं ग्राफिक कार्ड की। दोस्तों ग्राफिक कार्ड में मैं आपको 3 ग्राफिक कार्ड के बारे में बताने वाला हूँ। जो पहला ग्राफिक कार्ड उसका नाम है GTX 962GB और ग्राफिक कार्ड की जो प्राइस रेंज है, अगर आप मुझसे पूछेंगे एवरेज कितनी प्राइस है तो वो 10,000 है। अभी ग्राफिक कार्ड बहुत से लोगों ने इसको 11,000 में भी अपलोड किया हुआ है, मतलब OLX वगैरह में। लेकिन एक ग्राफिक कार्ड की जो प्राइस है एवरेज वो 10,000 है और मतलब OLX में बहुत से डीलर्स ने इसको मतलब 9,000 में भी लगा, 9,000 में भी रखा हुआ है और 8,000 में भी रखा हुआ है। लेकिन जहाँ तक मेरा ख्याल है जो उसकी प्राइस ओरिजिनल प्राइस है जो मैंने मार्केट में देखी थी वो 10,000 है। आप ये ग्राफिक कार्ड भी बाय कर सकते हैं, आपको अच्छी गेमिंग प्रोवाइड कर सकता है। इन केस आप ये ग्राफिक कार्ड वब बाय कर सकते हैं जब आपका बजट थोड़ा ज़्यादा हो, मतलब जैसे आप 20K के बाद 22K या 23 का बजट हो तो आप एक ग्राफिक कार्ड बाय कर सकते हैं। या फिर अगर आपको सामान थोड़ा कम का मिल रहा हो और आप सामान थोड़ा कम लगा रहे हो तो एक ग्राफिक कार्ड आप बाय कर सकते हैं। या दूसरी बात ग्राफिक कार्ड की बात करें तो वो GTX 750 Ti है। इस ग्राफिक कार्ड के बारे में आपको जो वीडियो में बेंचमार्क्स हैं वो इसी ग्राफिक कार्ड के दिखाऊंगा। इस ग्राफिक कार्ड के बारे में ज़्यादातर आप सबको पता होगा, आपने बहुत सी वीडियोस यूट्यूब पे देख भी ली होंगी। अगर आपने नहीं देखी तो आपने मेरी वीडियोस भी देखी होंगी। अगर आपने नहीं देखी तो आप मेरे चैनल में जाकर देख सकते हैं इस ग्राफिक कार्ड के रिलेटेड वीडियोस। ये ग्राफिक कार्ड भी काफ़ी अच्छा ग्राफिक कार्ड है बजट रेंज गेमिंग में, और ग्राफिक कार्ड बीच में बहुत ज़्यादा सस्ता हो गया था 7,000 से लेकर 8,000 तक का। लेकिन ग्राफिक कार्ड की प्राइस थोड़ी और बढ़ गई है, तो ग्राफिक कार्ड आपको 8,000 से लेकर 9,000 तक का देखने को मिल जाएगा, इससे ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा इंशाल्लाह। तो अब ये वाला ग्राफिक कार्ड ही बाय कर सकते हैं, आपको इंशाल्लाह अच्छी गेमिंग प्रोवाइड करेगा ग्राफिक कार्ड। अब जो पहला ग्राफिक कार्ड है जो मतलब आखिरी ग्राफिक कार्ड है उसका नाम है R7 260X 2GB वाला वेरिएंट हम यूज़ करें इस वीडियो में। तो ये ग्राफिक कार्ड काफ़ी सस्ता ग्राफिक कार्ड है। इस ग्राफिक कार्ड को मैं पर्सनली अभी भी यूज़ कर रहा हूँ, इससे मुझे कोई भी किस्म की शिकायत नहीं है। जो मैं यूज़ कर रहा हूँ वो OC एडिशन है, मतलब उसके डुअल फैन है, तो आप वो वाला भी बाय कर सकते हैं। मैंने वो ग्राफिक कार्ड 6,800 में लिया था। अब क्या पता आपको ग्राफिक कार्ड और कम में भी देखने को मिल जाए, या फिर जो उसकी अभी एवरेज प्राइस चली है वो 7,000 से लेकर 7,500 रुपये तक की है। तो मतलब यही बात हो इन तीनों ग्राफिक कार्ड की। अब चलते हैं बेंचमार्क्स की तरफ, होते हैं बेंचमार्क्स के।
दो वाले बेंचमार्क देख ही लोगे, मतलब इस पीसी के आपको अंदाजा हो चुका है किस तरह का पीसी है। अंडर मेरा ओपिनियन अगर आपका बजट 20 के रुपीज़ तक का है तो आप मतलब ये पीसी बाय कर सकते हैं। और आपका बजट थोड़ा इससे और कम है तो आप मतलब इससे थोड़ी रैम वगैरह कम लगा सकते हैं, हार्ड डिस्क वगैरह कम यूज़ कर सकते हैं, यहाँ तक कि आप जीबी भी थोड़ा कम यूज़ कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही। तो मैं हाजिर हूँ अपनी अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।